तो ना दोस्तों आज गला इतना बैठा है, आवाज़ भी नहीं निकल रही है मुँह से। कुछ लोग तो ये बोल रहे हैं आपकी आवाज़ ना आदमी की जैसी लग रही है। लाइव वीडियो में एक आदमी बोल रहा है कि आपकी आवाज़ लड़के जैसी दिख रही है। मैंने बोला थोड़ी देर में तो बोलेगा कि तो आदमी जैसा दिख रही है, तो वो बोल भी दिया उसने, कह रहा आवाज़ तो आदमी जैसी है, लग भी तो आदमी जैसी रही। क्या करा जाए इन जैसे लोगों के लिए, बताइए।